यादव जी हैप्पी न्यू ईयर। यादव जी नया साल मुबारक हो। यादव जी आप कहाँ पर हैं? आपका फोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है। कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए यादव जी। यादव जी नया साल मुबारक हो। हैप्पी न्यू ईयर यादव जी, हैप्पी न्यू ईयर। नया साल 2025 की हार्दिक शुभकामनाएं यादव जी।